हाय एंड वेलकम टू कपिल का किचन। आज मैं एक और रमज़ान स्पेशल रेसिपी के साथ हाजिर हूँ और मैं बनाने वाला हूँ कमाल की चिकन की कढ़ाई बनाने वाला हूँ जिसका नाम है वाइट चिकन कढ़ाई बट हाईवे स्टाइल। आप नॉर्थ इंडिया साइड जाओगे, पंजाब साइड, अमृतसर साइड जाओगे तो वहाँ पे बहुत सारे हाईवे पड़ते हैं और हाईवे पे ढाबे का खाना जो है वो 5 स्टार्स भी फेल है उसके सामने। एक दफ़ा मैं हुआ था ऐसा मौका कि मैं उस तरफ गया था तो मैंने वहाँ पे हाईवे पे ये वाइट चिकन कढ़ाई ट्राई की थी। अमेजिंग, डिलिशियस, और वो सामने ही बना कर देते थे और झटपट बना देते थे। तो मैं कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पे कि वही जो स्वाद है उसी को मैं रेप्लिकेट करूँ अपने किचन के अंदर। शुरू करते हैं फटाफट बनाना। तो वाइट चिकन कढ़ाई हाईवे स्टाइल बनाने में सबसे पहले मैं लूँगा तेल, और इसमें तेल जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा इस्तेमाल होता है बट अगेन आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे अबाउट 3/4 कप ऑफ ऑयल लिया है। इसे मैं हल्का सा गर्म कर लेता हूँ पहले। तो तेल के अंदर जाएगा सबसे पहले ज़रा सा नमक, और नमक ऐड करने के बाद मैं इसके अंदर डाल दूँगा चिकन के पीसेस। तो यहाँ मैं आधा किलो चिकन लिया है। तो यहाँ मैं चिकन को अच्छे से फ्राई कर लूँगा ऑयल के अंदर तकरीबन 2 से 3 मिनट के लिए, जब तक ये अच्छा सा हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन कलर का ऊपर से नहीं हो जाता और इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। तो चिकन अच्छे से हल्का हल्का फ्राई हो गया है। अब मैं क्या करूँगा, गैस में कर देता हूँ सिम, और इसका जो तेल था तो ये तेल मैं निकाल देता हूँ अलग बर्तन में। बस इतना तेल मैं इसके अंदर रहने देता हूँ। तेल निकालने के बाद इसके अंदर मैं ऐड कर दूंगा अदरक लहसुन का पेस्ट, जिंजर गार्लिक पेस्ट। अदरक लहसुन हल्का हल्का भून चुका है। मैं गैस कर देता हूँ फुल, और इसमें ज़रा सा पानी ऐड करूंगा मैं। ये बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट ग्रेवी है, और सबसे अच्छी बात इसके अंदर ये है कि इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर बहुत कम मसाले जाएंगे, बहुत कम कॉम्प्लिकेटेड स्टेप्स है, बहुत आसान है इसे बनाना। इसके अंदर मैं ऐड करूँगा कुछ मसाले। मसालों में सबसे पहले नमक, काली मिर्च का पाउडर, तो ये काली मिर्च का पाउडर, वाइट पेपर यानी कि सफ़ेद मिर्च को मैंने दरदरा पीस लिया है, तो ये भी मैं डाल दूंगा थोड़ा सा। और इसके साथ साथ यहाँ पे मेरे पास है ये कोरिएंडर सीड को मैंने पीस के रखा है, कोरिएंडर सीड पाउडर, तो ये भी मैं डाल दूंगा। अच्छा खासा इसके अंदर फ्लेवर होता है इसका। और इसके साथ साथ छोटी इलायची के दाने मैं 3 से 4 खोल के डाल दूंगा, बहुत अच्छी खुशबू और फ्लेवर के लिए, क्योंकि और कोई भी खड़ा मसाला इस चिकन के अंदर नहीं जा रहा है, बहुत कम मसाले हैं बट फ्लेवर लाजवाब। अच्छे से मैं कर देता हूँ सारे मसालों को चिकन के साथ मिक्स। क्या कमाल की खुशबू आ रही है ऑलरेडी। ब्लैक पेपर, वाइट पेपर, ब्यूटीफुल। और इसे हल्का सा तीखापन देने के लिए मेरे पास इस तरीके से यहाँ पे है कुटी हुई हरी मिर्चें। मैं इसे ढक दूंगा और ढक के पकाऊंगा मैं इसे 5 से 7 मिनट। तो चिकन को मैंने टोटल 10 मिनट के लिए पकाया है मीडियम फ्लेम के ऊपर। आप देख सकते हो क्या बेहतरीन इसका कलर हो गया है, ब्यूटीफुल इसमें से खुशबू आ रही है। तो नेक्स्ट इसके अंदर मैं ऐड करने वाला हूँ फ्रेश क्रीम। तो इसके अंदर जाएगी फ्रेश क्रीम। मेक श्योर जो फ्लेम है वो बिल्कुल लो पे है, और अच्छे से मैं डाल दूंगा अबाउट अ कप ऑफ फ्रेश क्रीम इसके अंदर। तो क्रीम ऐड करने के बाद मैं इसे मिक्स कर लेता हूँ अच्छे से।
और इसे मैं लो फ्लेम के ऊपर कुक करूँगा फॉर अबाउट 2 to 3 मिनट्स, यानी कि 2 से 3 मिनट के लिए मैं इसे लो फ्लेम के ऊपर कुक करूँगा। और हमारी जो वाइट चिकन कढ़ाई है वो ऑलमोस्ट तैयार हो जाएगी। ऑलमोस्ट इसलिए बोल रहा हूँ मैं यहाँ पे क्योंकि मैं इसके अंदर ऐड करने वाला हूँ ये कुछ अदरक के लच्छे, और इसके अंदर मैं ऐड करूँगा कुछ यहाँ पे लंबी लंबी इस तरीके से कटी हुई कम तीखे वाली हरी मिर्चें। तो हमारी वाइट चिकन कढ़ाई हाईवे स्टाइल जो है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। मैं अब गैस कर देता हूँ बंद और इसे सर्व करने की तैयारी करता हूँ। तो बनाइए ये मज़ेदार सी आसानी से बन जाने वाली वाइट चिकन कढ़ाई हाईवे स्टाइल। आप इसे परोस सकते हैं, खा सकते हैं लच्छे पराठे के साथ या फिर नान के साथ, तंदूरी रोटी के साथ। तो बनाइए और खाइए, एंजॉय कीजिए इस रमज़ान, और मेरे साथ फीडबैक ज़रूर शेयर करना, कमेंट करना ज़्यादा से ज़्यादा, और मेरे चैनल कपिल का किचन को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और अगर आपको मेरी ये वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक करें और शेयर भी करें। मिलता हूँ मैं आपको रमज़ान की और भी ढेर सारी रेसिपीज़ के साथ। तब तक बनाइए, खाते रहो, खिलाते रहो, एंड टेक गुड केयर ऑफ योरसेल्फ।